Hello students, good evening. Today we are going to discuss quantity aptitude quiz for SBI 4 March 2019. And this is the day 2 for March. Now this quiz contains 3 sections: DI, word problem and simplification. The first question is simplification. Under root 2 to 5 is 15, because 15 ka square 2 to 5 and divide ka sign, and cube root 1 to 5. So cube root 1 to 5 is 5. So we can write as 5 into 40% into 50 of 550. So 40, yeah, 4 into 5 into 55. Because 40%, 40% is change into divided by 100. So 100, 10 cancel 0 and 10 cancel 0. So remaining terms is 4 into 55. So 5, 3, 15, 3 into 4 into 55. So we can say 12 into 55. 55 10 times 550 and 55 2 times 110. So 660. So option number B is correct for question number 1. And students, today is Mahashivratri. So 20% off on all projects, live batches, chess series, video courses, books and ebooks. So please use coupon code MS20 to avail this offer. And this offer validity is 4th March, only for 4th March. Next question is question number 2. 150% of 220 plus 120% of 140. So 14 plus x or is equal to 850, and 15 into 2 20 300 sorry 22 hai. 22, so 15 into 2 3 and 300 and 15 into 2 plus 30, because agar hum isko change kar le 20 plus 2 mein to 15 into 20 is 300 and 15 into 2 30 and 12 into 14, so 12 into 14 is 12 into 10 120 and 12 into 4 is 48, and 120 plus 48 is equal to 168, and plus x is equal to 850. So 330 plus 168 plus x is equal to 850. So 300 and 100, 400 and 400 is subtracted by 800. So we can write here 450, and 3 is also subtracted from 450. So we can write as 420. Remaining term is 420 minus 68. So 420 minus 68 is 420 minus 20 is 400, and 400 minus 48. So x is equal to 352. So option number C is correct for question number 2. Next question is question number 3. Question number 3 is 3% of 340. So 3 into 34 minus 70% of 110. So 7 into 11 is equal to 65 minus x. So 3 into 34 is 102 minus 77 is equal to 65 minus x. So 102 minus 77 is equal to 25, and x is equal to 65 minus 25. So x ki value 40. So option number D is correct for question number 3. Next question, question number 4. Seven into 4.4 plus 8.6. This term is under between brackets 4.4
प्लस 8.6, सो ऐड करने पर 13, सो 7 × 13 माइनस 8 का स्क्वायर 64 इज इक्वल टू एक्स, 13 × 7 91 माइनस 64 एक्स। अब 91 में से 64 को सेपरेट करने पर एक्स की वैल्यू 27, सो ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 5 डिवाइडेड बाय 55, सो 11 से कैंसिल करेंगे तो 5 एंड 11 5 ज़ा 55 एंड 101, सो 101 प्लस 25 टाइम्स 25 प्लस 120 डिवाइडेड बाय 4, सो 5 टाइम्स जा रहा है, सो प्लस 5, सो एक्स की वैल्यू 131, दिस टर्म इज 30 एंड 101 इज 131, सो ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 5। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 6, एंड दिस इज द मिसलिनियस टाइप क्वेश्चन। सो क्वेश्चन नंबर 6, द एवरेज एज ऑफ प्रिया एंड पूजा इज 18 ईयर्स, सो एवरेज एज प्रिया एंड पूजा 18 ईयर्स, सो टोटल एज ऑफ प्रिया एंड पूजा इज 18 × 2 दैट इज 36 ईयर्स। व्हेन नैन्सी रिप्लेसेस पूजा, द एवरेज एज इज इंक्रीज बाय व्हेन, व्हेन नैन्सी रिप्लेस पूजा, पूजा को पूजा की जगह पर नैन्सी आ जाती है, सो प्रिया प्लस नैन्सी इक्वल टू एवरेज एज इंक्रीज हो जाता है एक से, पहला एवरेज 18 था, इंक्रीज होकर के 1 इंक्रीज हो गया, सो 19, सो 19 × 2 2% है इसलिए मल्टीप्लाई बाई 2, सो 19 × 2 38 ईयर्स। एंड फर्दर, एंड व्हेन पूजा रिप्लेसेस प्रिया द एवरेज इज बिकम 17 ईयर्स, जब पूजा जो है प्रिया को रिप्लेस कर देते हैं, यहाँ पर प्रिया है, प्रिया को रिप्लेस करके पूजा आ गए, सो पूजा एंड नैन्सी, सो एवरेज इज बिकम 17 ईयर्स, 17 × 2 सो 34 ईयर्स। वॉट इज द एज ऑफ नैन्सी, नैन्सी की एज पूछी गई है, अब हम सबको ऐड कर दें, अगर प्रिया एंड प्रिया टू टाइम्स, पूजा एंड पूजा टू टाइम्स, नैन्सी एंड नैन्सी टू टाइम्स, सो टोटल अगर ऐड करते हैं तो 2 प्रिया प्लस नैन्सी एंड पूजा इक्वल टू इधर का सम, तो इधर का भी सम हो जाएगा, सो 36 प्लस 38 प्लस 34 एंड कितना हो जाएगा 6 × 4 = 10 एंड 18 3 × 3 = 6 एंड 3 × 9 = 108 एंड 2 को अगर हम 2 इधर ब्रैकेट 2 इंटू में है उधर जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, सो डिवाइडेड बाय 2, सो प्रिया प्लस नैन्सी एंड पूजा की एज का सम 54 ईयर्स, एंड पूछा गया आपसे नैन्सी का, सो हम प्रिया एंड पूजा का सम का हम वाला इक्वेशन देख लेते हैं, तो पूजा एंड प्रिया का टोटल सम इज 36 ईयर्स, सो नैन्सी एज ऑफ नैन्सी इज 54 माइनस 36, सो एज ऑफ नैन्सी इज इक्वल टू 54 माइनस 36 दैट इज 18 ईयर्स, सो ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 6। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 7, रोहित अर्न्स एन इंटरेस्ट ऑफ रुपीज 1656 फॉर द थर्ड ईयर एंड रुपीज 1440 फॉर द सेकेंड ईयर ऑन द सेम सम, फाइंड द रेट ऑफ इंटरेस्ट इफ इट इज लेंट एट कंपाउंड इंटरेस्ट एट एनुअली, सो दिस इंटरेस्ट अर्न 1656 फॉर थर्ड ईयर एंड दिस इंटरेस्ट 1440 इज फॉर सेकेंड ईयर, सो तीसरे साल और दूसरे साल का डिफरेंस यानी कि थर्ड एंड माइनस टू
जो इंटरेस्ट का डिफरेंस है वो हो जाएगा 1656 माइनस 440, डेट इज़ 216। एंड ये 216 हमें कहाँ से मिला, 440 से। सो ये इंटरेस्ट हुआ, ये इंटरेस्ट है, और ये इंटरेस्ट हमें किस अमाउंट से मिला, 414 से। तो 216 हमें मिला 440 से, एंड हमें परसेंटेज चाहिए, रेट जो होता है परसेंटेज में होता है। सो 100 का मल्टीप्लाई, सो अगर 2 से डिवाइड करें तो ये 5 टाइम्स एंड 2 टाइम्स 72 टाइम्स एंड ये 3 टाइम्स, सो रेट परसेंटेज इक्वल टू 15%। ठीक है, अब यहाँ पर हम एक बात ये बताना चाहेंगे कि यहाँ पर हमने इंटरेस्ट का कंपेयर इससे क्यों किया। अगर हम लेट कर लेते हैं हमारा अमाउंट जो है 100 रुपीज़ है, सम जो है वो 100 रुपीज़ है एंड रेट जो है 10% है। सो 3 साल का हम अगर CI निकालते हैं, सो फर्स्ट ईयर 100 एंड सेकेंड ईयर 100 एंड थर्ड ईयर 100। सेकेंड ईयर में 100 का 10% हुआ ना, तो 10% है ये। सेकेंड ईयर में 100 का 10% 10 एंड इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट, क्योंकि फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट 10 है, सो 1। एंड थर्ड ईयर के लिए 100 पर इंटरेस्ट जो कि हमें मिल चुका है एंड इस पर इंटरेस्ट 10%, सो 1000 लेके चलते हैं, क्योंकि इसमें आगे पॉइंट में चला जाएगा। इसलिए हमने अगर सम को 1000 रुपीज़ लेट किया, सो फर्स्ट ईयर में इंटरेस्ट 100 रुपीज़, सेकेंड ईयर में इंटरेस्ट 100 रुपीज़ एंड थर्ड ईयर में इंटरेस्ट 100 रुपीज़ एंड सेकेंड ईयर में इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट। सो 100 तो हमें 1000 का मिल गया 10%, अब इंटरेस्ट हमें फर्स्ट ईयर का इतना, तो इस पर इंटरेस्ट 10 एंड थर्ड ईयर में 1000 का 10% 100 एंड 100 का 10% 10 एंड इस इंटरेस्ट का 10% 10 एंड 10 का 10% 1, ये हमें इंटरेस्ट मिल जाता है। अब अगर हम चेक करें सेकेंड ईयर में हमें कितना इंटरेस्ट मिला, तो 110 एंड थर्ड ईयर में 121। सो कितना डिफरेंस हुआ दोनों के बीच में, 11 का डिफरेंस हुआ। अगर हम इसको 110 का 10% अगर हम निकाल दें तो हमें 11 ही मिलेगा, जो कि इसके इक्वल है। वही चीज़ यहाँ पर भी किया है, इन दोनों का डिफरेंस हमने 216 से कर दिया, और 216 इससे हमने कंपेयर किया, जैसे यहाँ पर हमने इससे कंपेयर किया था 110 से। तो डायरेक्टली अगर हम परसेंटेज निकालना चाहें तो इंटरेस्ट हमें ये एंड कहाँ से हमें 440 से कंपेयर करके हमें रेट परसेंट निकाल दिया। सो ऑप्शन सी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 7। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 8। द एवरेज ऑफ 5 कॉन्सिक्यूटिव इवन नंबर्स इज 28। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन स्क्वायर ऑफ लार्जेस्ट नंबर एंड सेकेंड स्मॉलेस्ट नंबर। सो कॉन्सिक्यूटिव नंबर इज एवरेज ऑफ 5 कॉन्सिक्यूटिव नंबर, इवन कॉन्सिक्यूटिव नंबर इज 28। सो 28 मिड में एंड टू टर्म्स इधर, टू टर्म्स इधर, सो 28 इवन नंबर। सो नेक्स्ट टर्म इज 30 एंड 32 एंड प्रीवियस 26 एंड 24। सो लार्जेस्ट नंबर इज दिस एंड सेकेंड स्मॉलेस्ट नंबर इज दिस। सो 32 का स्क्वायर इज 104 एंड 1024 एंड 26 का स्क्वायर इज 676। डिफरेंस हमें फाइंड करना है, सो 1024 676 माइनस एंड दैट इज 8 4 एंड 3। सो ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 8। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 9। टू इक्वल सम्स वर लैंड, वन इक्वल सम्स है इधर, टू इक्वल सम्स वर लैंड, वन एट द रेट ऑफ 11% पर एनम फॉर 5 ईयर्स
एंड द अदर एट द रेट ऑफ 8% पर एनम फॉर 6 years, बोथ अंडर सिंपल इंटरेस्ट. इफ़ द डिफरेंस इन इंटरेस्ट अकर्ड इन टू केसेस इज ₹1008, फाइंड द सम. सो 11% से 5 years के लिए टोटल इंटरेस्ट कितना मिलेगा? 55. एंड 8% 6 year के लिए, सो टोटल 8 × 6 यानी 48%. इफ़ द डिफरेंस, सो फर्स्ट ये है इसके लिए एंड सेकेंड ये डिफरेंस, सो 55% माइनस 48% अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इज अकॉर्डिंग टू केसेज इज 108 इज इक्वल टू 1008. सो 55% माइनस 48 इज इक्वल टू 7% इज इक्वल टू 1008. सम हमें फाइंड करना है. सो 1% इज इक्वल टू 1 times कैरी रिमेनिंग 3, सो 4 times 28 एंड 2 28, सो 144. 1% इज 144 एंड टोटल सम इज 100%. सो 100% इज इक्वल टू 14400 rupees. सो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 9. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10. द रेशियो ऑफ कैपिटल्स लेंट फॉर 2 years अंडर CI एनुअली एंड फॉर 4 year अंडर SI इज 6:5. गिवन डैट द रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर बोथ इज सेम, सो वेन द इंटरेस्ट ऑब्टेन इज सेम देन द वैल्यू ऑफ रेट ऑफ इंटरेस्ट इज. इंटरेस्ट रेट सेम है वेन द इंटरेस्ट ऑप्टेंड इज सेम, जो इंटरेस्ट हमें मिलता है दोनों में वो सेम है एंड दैट रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर बोथ इज सेम. इंटरेस्ट रेट भी सेम है और जितना इंटरेस्ट हमें मिला वो दोनों ही सेम है. तो CI 6 है CI एंड 5 है SI. सो लेट कर लेते हैं 6x इंटरेस्ट हम निकाल लेते हैं, कॉस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट इज इक्वल टू सिंपल इंटरेस्ट. सो कंपाउंड इंटरेस्ट 6x 1+R अपॉन 100 रेट परसेंट R स्क्वायर बिकॉज 2 years एंड -1 ये हो गया कॉस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट. एंड सिंपल इंटरेस्ट इज 5x 4 year के लिए 4 × R अपॉन 100, सो 25 एंड 5 xx कैंसिल. सो 6 इज इक्वल टू 1+ इसको हम अगर हम ए स्क्वायर एंड 1 को बी मान ले तो ए माइनस बी एंड ए प्लस बी, सो 1+R अपॉन 100 प्लस 1 एंड 1+R अपॉन 100 माइनस 1 इज इक्वल टू R/5. सो अगर हम 6 को उधर भेज दें तो 6 × 5 एंड 1 से 1 कैंसिल एंड रिमेनिंग टर्म इज 2+R अपॉन 100 एंड R अपॉन 100 इज इक्वल टू R/30. सो R R/30 एंड जब R को हमने इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर दिया, सो 2R अपॉन 100 प्लस R स्क्वायर अपॉन 100 का स्क्वायर इक्वल टू R/30. R से R कैंसिल हो गया सब तरफ, तो यहाँ पर क्या बचा 1/50. सो इक्वल टू 1/30 माइनस 1/25 1/50 बिकॉज 50 एंड R स्क्वायर इक्वल टू 50 माइनस 30 20 बाई 1500.
या फिर हम अगर जीरो जीरो कैंसिल कर दें डायरेक्ट, ये जीरो से इधर ख़त्म कर दें ऐसे ऐसे, तो 5 - 3 इज इक्वल टू 2/15, 2/15 एंड हियर इज आर स्क्वायर नॉट आर बिकॉज आर इज कैंसिल, सो रिमेनिंग इज आर, सो आर आर 2/15 एंड दिस टर्म इज इंटू इधर इधर जाएगा तो इंटू में चेंज हो जाएगा, सो 5 × 3 = 15 एंड 200, सो आर इक्वल टू 400/3 एंड आर इक्वल टू 3.3%, सो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 10। नेक्स्ट सेक्शन इज डी आई, सो डायरेक्शन 11 to 15, द फॉलोइंग पाई चार्ट शोज द परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द एक्सपेंडिचर इनकर्ड इन पब्लिशिंग अ बुक, सो दिस इज ट्रांसपोर्ट एंड दिस इज प्रमोशन कॉस्ट, बाइंडिंग कॉस्ट, पेपर कॉस्ट, प्रिंटिंग कॉस्ट एंड रॉयल्टी। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द टू एक्सपेंडिचर Which of the two expenditure together have a central angle is 72 degree, मतलब इसमें से कौन से ऐसे दो कॉस्ट हैं जिनका सेंट्रल एंगल 72 degree है, तो अगर ये परसेंटेज में गिवेन है तो 100% डिग्री के टर्म में 360 degree की इक्वल हो जाएगा, एंड 1% इज 3.6 degree, तो अगर हम ऑप्शन से लेकर के चलें, फर्स्ट ऑप्शन ट्रांसपोर्ट एंड रॉयल्टी, सो ट्रांसपोर्ट एंड रॉयल्टी 12% एंड 8%, टोटल 20%, 20% इज इक्वल टू 3.6 × 20, सो डायरेक्ट 72 degree, तो फर्स्ट ऑप्शन में मिल गया, तो ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट। अगर हम दूसरे मेथड से करें 360 degree इज इक्वल टू 100%, सो 1% यहाँ से हमने निकाला था 3.6 degree, 3.6 degree एंड 70% हमें फाइंड करना था, 72% 72 degree फाइंड करना था, सो 3.6 degree इक्वल टू 1%, सो 1 degree इक्वल टू 1/3.6 degree एंड 72 degree इक्वल टू 3.6 degree इंटू 72 degree, पॉइंट हटाया 10 इधर लगाया, तो ये 2 times यानी 72 degree जो हो जाएगा वो हो जाएगा 20% के इक्वल, परसेंट में था ना 1% एंड डिग्री में इधर अगर चेंज हो जाएगा परसेंट, सो ये 20%, हमें पता चल गया 20% 72 degree हो जाएगा जब हम इन इसमें से किसी भी दो का ऐड करेंगे 20 में मिल जाए। सो अब हम चेक कर लेते हैं ट्रांसपोर्ट एंड रॉयल्टी 12 and 8 20%, अगर मान लेते हैं ऑप्शन नहीं होता है तो हम इजीली सबको कर लेते हैं, ट्रांसपोर्टेशन एंड प्रिंटिंग कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन एंड प्रिंटिंग कॉस्ट, तो 22 + 12 = 34% बाइंडिंग एंड प्रिंटिंग, बाइंडिंग 25 एंड प्रिंटिंग इज 25 एंड प्रिंटिंग कितना था 22, सो 25 एंड 25 + 22 = 47%, सो ऐसे ही करके हम ऑप्शंस को चेक कर लेते हैं। सो ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट फॉर 11। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 12, इफ फॉर एन एडिशन ऑफ बुक द कॉस्ट ऑफ पेपर इज रुपीज 66850, वॉट विल बी द प्रमोशन कॉस्ट फॉर दिस एडिशन, सो कॉस्ट ऑफ पेपर 66850, पेपर कॉस्ट इज 25%, सो 25% इक्वल टू 66850 एंड वॉट विल द प्रमोशन कॉस्ट, प्रमोशन कॉस्ट पूछा गया, प्रमोशन कॉस्ट इज 8%, सो 8% पूछा गया है,
जिसको पूछते हैं ऊपर लिखते हैं, एंड जो हमें गिवन होता है 25 एंड 66850। तो यहाँ से सॉल्व करते हैं, 2 टाइम्स एंड 25 into 250, रिमेनिंग इज 16, सो 168 25 6 into 6 and 7 4, सो 8 and 2 6 7 4 into 8, ₹21392। सो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 12। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 13। इफ 5000 कॉपीज आर पब्लिश्ड एंड द ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऑन देम अमाउंट ₹96,000, सो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इज 96,000, बट इन ग्राफ 12%, सो 12% इज इक्वल टू 96,000. Then what should be the selling price of the books so that publisher can earn a profit of 30%? So 100% यहाँ से निकाल लेते हैं, 96,000 into 12 into 100 and 30% का प्रॉफिट चाहिए, सो हमें 130/100, सो 8 टाइम्स एंड 13 into 8 1040, एंड दिस टर्म इज 00 rupees। सो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर सॉरी ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 13। यहाँ पर 5000 का कोई यूज़ नहीं है, क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर कॉपीज़ की हमें नीड नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 14। फॉर एन एडिशन ऑफ 1250 कॉपीज बाइंडिंग कॉस्ट अमाउंट टू ₹88,750, वॉट शुड बी द सेलिंग प्राइस ऑफ द वन बुक इफ पब्लिशर डिजायर अ प्रॉफिट ऑफ 10%। सो बाइंडिंग कॉस्ट इज 88,750 एंड बाइंडिंग कॉस्ट इज इन डी आई बाइंडिंग कॉस्ट इज 20% इक्वल 25%, सो 25% इक्वल टू 88,750 एंड 100% 88,750 25 into 100 और 4 टाइम्स चला जाएगा, तो 4 into 4 into 4, दिस इज़ द सेलिंग प्राइस, बट वॉट शुड बी द सेलिंग प्राइस ऑफ वन बुक। ये तो था 1250 कॉपीज, पूरा 1250 कॉपीज का सेलिंग प्राइस, बट वॉट शुड बी द सेलिंग प्राइस ऑफ वन बुक। सो वन बुक के लिए हम 1250 से सेलिंग प्राइस ऑफ वन कॉपीज, सो 88,750 इंटू 4 एंड 1250/1250। वन बुक इफ पब्लिशर डिजायर अ प्रॉफिट ऑफ 10% इंटू 10%, सो 110/100, सो 125 डिवाइड करना 8875 को 125 से, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ सेवन टाइम्स एंड वन कैरी 15, सो 71, सो
71 इंटू 44, तो 71 इंटू 44 सो अगर हम इसको ऐसे लिख लें 444 इंटू 70 प्लस 1, तो यहाँ से 3080 एंड 44, सो 412,3124 रुपीज़। सो ऑप्शन नंबर बी इज़ करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 14। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 15 एंड दिस इज़ द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस क्विज। सो 15 नंबर क्वेश्चन, इफ़ प्रिंटिंग कॉस्ट इज 99,000, सो प्रिंटिंग कॉस्ट इन DI इज 20%, इन ग्राफ 20%, 22%, सो 22% इज इक्वल टू 99,000। वॉट वुड बी द डिफरेंस बिटवीन द कॉस्ट ऑफ बाइंडिंग प्रमोशन कॉस्ट, सो डिफरेंस बाइंडिंग एंड प्रमोशन, बाइंडिंग इज 25% एंड प्रमोशन कॉस्ट इज 8%, डिफरेंस टू 25 माइनस 8 इज इक्वल टू 17%, सो हमें 17% को फाइंड करना है, तो 17% इज इक्वल टू 99,000 डिवाइडेड बाई 22 एंड 17, सो 2 टाइम्स, 9 टाइम्स एंड 45 टाइम्स, सो 17% फाइंड करना है, तो 45 इंटू 17, सो 450 एंड 45 इंटू 7 डेट इज 315। एंड 00 बिकॉज यहाँ पर था ना 4500, सो यहाँ पर अगर 100, सो 100, सो 7650 रुपीज़। सो ऑप्शन नंबर सी इज़ करेक्ट फॉर क्वेश्चन नंबर 15। सो दिस वॉज आर लास्ट क्वेश्चन, सो थैंक यू, हैव ए नाइस डे। गुड आफ्टरनून एवरीवन, वेलकम टू बैंकर्स एट। Today we are going to discuss reasoning quiz for SBI exam 2019 4th March. So today is day 2 of Mission SBI PO reasoning quiz. So now move to question number 1st. Direction 1 to 5. In each of the question below are given 3 statements followed by 4 conclusion. Number 1st, 2nd, 3rd and 4th. You have to take the given statement to be true even if they seem at variance with commonly known facts. Read all the conclusion and then decide which of the given conclusion logically follows from the given statement disregarding commonly known facts. So the main theme thi wo thi hamari iski wo jo hame logical follow kar raha hai wo batana hai. To ab dekhte hain aaj ka hamara topic hi psylogs ka hai. To jo hamara question number first hai usme hame statement given hai, no smack is a screw, koi bhi smack स्क्रू नहीं है। देन इसके बाद हमें गिवन है सम स्क्रू आर स्पैंक एंड ऑल स्पैंक्स आर स्लैप। देन अगर आप कंक्लूजन देखें तो कंक्लूजन फर्स्ट में हमारे से इन्होंने पूछा है ऑल स्मैक्स आर स्पैंक्स, ऑल स्मैक्स आर स्पैंक्स अगर हम देखें तो स्मैक और स्पैंक के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हमारा कांड से हम ज्यादा कुछ नहीं कह सकते। और जो सेकंड कंक्लूजन है उसमें भी वहां से पूछा है सम स्मैक्स आर नॉट स्पैंक, तो सम स्मैक आर नॉट स्पैंक इन दोनों के बीच में भी कोई रिलेशन नहीं है नो का सम नॉट का, तो ये भी हमारा कांड से। अगर हम लेकिन दोनों के बीच में देखें अगर ऑल और सम नॉट का केस आता है तो इन दोनों के बीच में इधर और का केस लगता है, तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए इधर फर्स्ट और सेकंड फॉलो, क्योंकि इसमें हमारे वेरिएबल सेम थे। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर हमें स्टेटमेंट गिवन है सम कोक्स आर कोला, देन हमें गिवन है सम कोला आर कोको एंड नो कोको इज अ कोका। देन इसके बाद हमारे को कंक्लूजन इसमें कंक्लूजन फर्स्ट पूछा है
सम कोला आर नॉट कोका, सम कोला आर नॉट कोका, क्योंकि जो सम कोला कोको है वो कोका नहीं हो सकता, तो ये हमारे कंक्लूजन फॉलो करेगा। देन सेकंड कंक्लूजन, सम कोला आर कोका, सम कोला आर कोका, तो ये हमारे को डायरेक्ट नहीं पता चल रहा कि सम कोला और कोका के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हम नहीं कंफर्म कर सकते, तो ये हमारा कंक्लूजन कांट से है। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमें स्टेटमेंट गिवन है, सम किड्स आर काइट्स, सम किड आर काइट, ऑल काइट्स आर नाइट्स, एंड नो नाइट इज अ क्वीन। देन बात करते हैं कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन फर्स्ट है हमारा, नो काइट्स आर क्वींस, क्योंकि सारे के सारे काइट नाइट है और कोई भी नाइट हमारा क्वीन नहीं है, तो कोई भी हमारा काइट भी क्वीन नहीं होगा, तो कंक्लूजन फर्स्ट हमारा फॉलो कर रहा है। और जो सेकंड कंक्लूजन है उसको पूछा है हमारे से, सम किड्स आर नॉट क्वीन, तो जो सम किड है वो नाइट है एंड नो नाइट क्वीन नहीं है, तो जो किड हमारे नाइट है वो भी क्वीन नहीं होंगे, तो कंक्लूजन सेकंड भी हमारा फॉलो करेगा। तो जो इसका फोर्थ क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, बोथ कंक्लूजन फर्स्ट एंड सेकंड फॉलो। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर फोर्थ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है, ऑल पेस्ट आर, सारे के सारे पेस्ट ग्रास है, देन हमें गिवन है सम पेस्ट आर वीड्स, सम पेस्ट हमारे वीड है एंड सम ग्रास आर रूट्स, देन हमारे कंक्लूजन फर्स्ट इसमें पूछा है, सम वीड्स बीइंग रूट इज अ पॉसिबिलिटी। अगर हम वीड और रूट के बीच में देखें तो कोई हमारे को डायरेक्ट रिलेशन नहीं मिल रहा, तो जब पॉसिबिलिटी की बात करी जाए दो वेरिएबल्स के बीच में और उनके बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन ना हो तो वो हमेशा वैलिड होता है, तो कंक्लूजन फर्स्ट हमारा फॉलो करेगा। और जो सेकंड कंक्लूजन है उसमें हमारे से पूछा है इन्होंने, ऑल वीड्स आर नॉट ग्रास, सारे के सारे वीड ग्रास नहीं है, तो इन दोनों के बीच में भी कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो सर्टिनिटी की केस में ये कांट से होगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलो। नाउ मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमारे को स्टेटमेंट फर्स्ट गिवन है, सम टाइम्स आर मनी, जो सम टाइम है वो मनी है, एंड उसके बाद हमें गिवन है सम गोल्स आर एसेट, इससे कोई लिंक नहीं कर रहा। तो अगर हम थर्ड स्टेटमेंट देखें तो थर्ड स्टेटमेंट में हमें गिवन है ऑल मनी आर गोल, तो पहले हम ये वाली स्टेटमेंट कंसिडर करेंगे, देन अब हम सेकंड स्टेटमेंट कंसिडर करेंगे, दैट इज सम गोल्स आर एसेट। अब हम बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन फर्स्ट में हमारे से पूछा है सम मनी आर एसेट्स, सम मनी आर एसेट, मनी और एसेट के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हमारा कंक्लूजन कांट से होगा। और जो सेकंड कंक्लूजन है हमारा, सम मनी आर नॉट एसेट, तो ये भी हमारा कांट से होगा, क्योंकि सारे के सारे स्टेटमेंट हमारे पॉजिटिव थे, तो कोई भी नेगेटिव स्टेटमेंट हमारा सर्टिनिटी के केस में वैलिड नहीं हो सकता। देन अगर हम बात करें तो दोनों हमारे इसमें सम और सम नोट का केस है, और दोनों के वेरिएबल सेम है, कि मनी और एसेट के बारे में बात हो रही है, तो इसके बीच में हमारा इधर और का केस लगेगा, और तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन वन, इधर केस, इधर कंक्लूजन फर्स्ट और सेकंड फॉलो। सो जैसे कि आपको, आप सबको पता है कि आज महाशिवरात्रि सेल का ऑफर चल रहा है हमारा, तो हमारे जो भी सारे प्रोडक्ट्स है उसके ऊपर 20% का ऑफ होगा, और जो हमारा कूपन कोड है वो है MS20। नाउ मूव टू डायरेक्शन 6 to 10। इन ईच क्वेश्चन बिलो आर सम स्टेटमेंट्स फॉलोड बाय सम कंक्लूजन, यू हैव टू टेक द गिवन स्टेटमेंट टू बी ट्रू इवन इफ दे सीम टू बी एट वेरियंस विद कॉमनली नोन फैक्ट्स, एंड देन डिसाइड विच ऑफ द गिवन कंक्लूजन लॉजिकली फॉलोज फ्रॉम द फोर गिवन स्टेटमेंट्स डिसरिगार्डिंग कॉमनली नोन फैक्ट्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है, ऑल फैंस आर लाइट, देन हमें गिवन है सम लाइटर ट्यूब, एंड लास्ट ऑल ट्यूब्स आर कूल,
कूलर एंड सम कूलर आर वायर्स। देन अब कॉन्क्लूजन की बात करें तो कॉन्क्लूजन फर्स्ट हमारे से इन्होंने पूछा है, कॉन्क्लूजन फर्स्ट हमारे से इन्होंने पूछा है सम कूलर आर लाइट। तो अगर हम कूलर और लाइट के बीच में देखें तो जो सम कूलर वो लाइट है, तो हमारे जो फर्स्ट कॉन्क्लूजन है वो फॉलो करेगा। देन सेकंड, सम कूलर्स आर फैन, कूलर और फैन के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। सम कूलर आर लाइट तो है, पर सम कूलर फैन है ये हमें कंफर्म वेन डायग्राम में नहीं दिख रहा, तो ये हमारा कांट से होगा। देन कंक्लूजन थर्ड, सम वायर आर लाइट्स, जो सम वायर है और लाइट के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हमारा ये भी कंक्लूजन कांट से होगा। देन द लास्ट कंक्लूजन, कंक्लूजन फोर, सम लाइट आर फैन, तो सारे के सारे फैन लाइट है, तो जो सम लाइट है वो भी तो फैन होंगे, तो ये भी हमारा कंक्लूजन वैलिड है, ये फॉलो करेगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, वो होगा ओनली कंक्लूजन फर्स्ट एंड फोर्थ फॉलो, दैट इज ऑप्शन सी। नाउ मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, सम एप्स आर एंट, देन सम एंट्स आर मंकीज एंड ऑल मंकीज आर बेयर। देन लास्ट में भी गिवन है ऑल बेयर्स आर बैट। अगर आप बात करें कॉन्क्लूजन के, तो कॉन्क्लूजन फर्स्ट हमारे से इन्होंने पूछा है सम बेयर आर एप्स, तो जो सम बेयर और एप्स के बीच हम देखें तो बेयर और एप्स के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हमारा कांट से रहेगा, इसे आप कोई सर्टेन को रिलेशन नहीं बता सकते। देन कंक्लूजन सेकंड, सम बैट्स आर एंट्स, सम एंट आर मंकी थे और सारे के सारे मंकी बेयर है और सारे के सारे बेयर बैट्स हैं, तो जो सम एंट है वो बैट भी होंगे, तो कंक्लूजन सेकंड हमारा फॉलो करेगा। कंक्लूजन थर्ड, सम बेयर्स आर नॉट, सम बेयर्स आर एंट्स, तो जो सम बेयर है क्योंकि सारे के सारे मंकी बेयर है, तो और सम मंकी हमारे एंट है, तो जो सम एंट है वो बेयर भी होंगे, तो ये भी हमारा फॉलो करेगा। नाउ कंक्लूजन फोर, सम बैट्स आर मंकी, सारे के सारे मंकी बेयर है एंड ऑल बेयर आर बैट्स, तो जो बैट, जो मंकी बैट है वो फिर वो बैट हमारे मंकी भी होंगे, तो ये वाला कंक्लूजन भी हमारा फॉलो करेगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ओनली कंक्लूजन सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ फॉलो, दैट इज ऑप्शन बी। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन नंबर एट में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है ऑल कलर आर डार्क एंड ऑल डार्क आर वाइट, देन हमें गिवन है ऑल वाइट आर पिंक एंड ऑल पिंक्स आर ग्रे। देन हमें कंक्लूजन पूछा है फर्स्ट, उसमें वहां से पूछा है सम ग्रेज आर वाइट, जो सम, क्योंकि हमारे को डायरेक्ट वेन डायग्राम से दिख रहा है कि जो सारे के सारे ग्रे है, जो सारे के सारे वाइट है वो ग्रे है, तो जो सम ग्रे है वो वाइट भी होंगे, तो ये हमारे कंक्लूजन फॉलो करेगा। देन सेकेंड कंक्लूजन, ऑल डार्क आर पिंक्स, क्योंकि सारे के सारे कलर डार्क है एंड ऑल डार्क वाइट है और सारे के सारे वाइट पिंक है, तो सारे के सारे डार्क भी हमारे पिंक हो गए, तो ये भी कंक्लूजन फॉलो करेगा। नाउ थर्ड कंक्लूजन, सम पिंक्स आर कलर, जो अगर हमारे को वेन डायग्राम देखे तो हमें साफ दिख रहा है कि सारे के सारे कलर पिंक है, तो जो सम पिंक कलर है वो भी तो फॉलो करेगा, तो ये भी कंक्लूजन हमारा वैलिड है। नाउ कंक्लूजन फोर्थ, ऑल कलर आर ग्रे, तो सारे के सारे कलर ग्रे है, ये हमारे को वेन डायग्राम से डायरेक्ट दिख रहा है, तो ये भी हमारे कंक्लूजन फॉलो करेगा। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, ऑल कंक्लूजन फॉलो। क्वेश्चन नंबर नाइन, स्टेटमेंट गिवन है हमारे को सम स्वीट्स आर समोसा, देन हमें गिवन है सम समोसा और रसगुल्ला, सम समोसा और रसगुल्ला। देन
देन सम रसगुल्लास आर कुल्फी एंड सम कुल्फी आर आइसक्रीम। देन हमारे से कंक्लूजन फर्स्ट पूछा है सम आइसक्रीम आर समोसाज। आइसक्रीम और समोसा के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है तो ये हमारा फॉलो नहीं होगा, कांट से रहेगा। नाउ कंक्लूजन सेकंड, नो आइसक्रीम आर समोसाज। तो सारे के सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो कोई भी नेगेटिव कंक्लूजन सर्टेनिटी के केस में वैलिड नहीं रहेगा, तो ये भी हमारा कांट से रहेगा। पर हमारा अगर देखे फर्स्ट और सेकेंड कंक्लूजन के बीच में तो सम और नो का केस है, तो इधर और के केस में सम और नो कंसिडर करते हैं हम, क्योंकि वेरिएबल्स हमारे सेम है। देन कंक्लूजन थर्ड, कंक्लूजन थर्ड है हमारा सम कुल्फीज आर स्वीट। कुल्फी और स्वीट के बीच में भी कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है तो ये भी कांट से रहेगा। एंड जो लास्ट है वो उसमें हमारे से पूछा है नो कुल्फी आर स्वीट, तो नो का रिलेशन पूछा है इसमें, सारे के सारे स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो ये भी हमारा कांट से रहेगा, इसे देखने की जरूरत नहीं है। पर अगर हम देखें थर्ड और फोर्थ को भी कंसिडर करें तो इसमें भी इधर और का केस लग रहा है। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, इधर फर्स्ट और सेकंड एंड इधर थर्ड और फोर्थ कंक्लूजन फॉलो। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में हमारे से स्टेटमेंट गिवन है ऑल एप्पल आर बनाना, सारे के सारे एप्पल बनाना है। नो बनाना आर कोकोनट, सम कोकोनट आर गुआवा, ऑल गुआवा आर लेमन्स। देन हमारे को कंक्लूजन फर्स्ट इसमें पूछा है सम लेमन आर कोकोनट, क्योंकि सम कोकोनट आर गुआवा है एंड ऑल गुआवा आर लेमन्स, तो जो सम गुआवा लेमन है वो कोकोनट भी होंगे, तो जो फर्स्ट कंक्लूजन है वो हमारा फॉलो करेगा। नाउ कंक्लूजन सेकेंड, सम बनानाज आर एप्पल, ऑल एप्पल आर बनानाज है तो सम बनाना भी एप्पल होंगे, तो ये भी फॉलो करेगा। नाउ कंक्लूजन थर्ड, सम गुआवाज आर बनानाज, तो जो गुआवा और बनाना के बीच में हम रिलेशन देखे तो कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं दिख रहा है हमारे को सम का, तो ये कंक्लूजन हमारा कांड से रहेगा। नाउ कंक्लूजन फोर्थ, सम कोकोनट्स आर एप्पल, ऐसे ही कोकोनट और एप्पल के बीच में सम का रिलेशन नहीं दिख रहा है हमें कोई, तो ये भी हमारा कांड से रहेगा। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन बी, ओनली फर्स्ट एंड सेकेंड कंक्लूजन फॉलोज। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 11, डायरेक्शन 11 to 12। इन ईच ऑफ द क्वेश्चन बिलो आर गिवन फोर स्टेटमेंट फॉलोड बाई थ्री कंक्लूजन, नंबर फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, यू हैव टू टेक The given statement to be true even if they seem to be at variance from commonly known facts. Read all the conclusion and then decide which of the given conclusion logically follows. So, जो हमारे question number 11 में statement given है, वो given है some villages are town. Some town are huts. All huts are river. And some river are tents. Then हमारे को conclusion पूछा है first, some tents are town. Tent और town के बीच कोई relation देखे तो कोई direct relation नहीं है Venn diagram से, तो ये हमारा कांट से रहेगा। Then conclusion second, some river are towns. Some town are hut है और all hut are river है, तो ये जो hut town है वो पोर्शन हमारा रिवर भी होगा, तो कंक्लूजन फर्स्ट हमारा और कंक्लूजन सेकंड हमारा फॉलो करेगा। नाउ मूव टू कंक्लूजन थर्ड, सम हट्स आर विलेजेस, हट और विलेजेस के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन शो नहीं हो रहा वेन डायग्राम में, तो ये हमारा कांट से रहेगा, कुछ भी नहीं कह सकते हम इसके बारे में। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलो। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 में स्टेटमेंट गिवन है ऑल होटल्स आर बसेस, ऑल होटल्स आर बसेस एंड देन गिवन है सम बसेस आर कार एंड ऑल कार्स आर ट्रैम, सम ट्रैम्स आर क्लाउड। तो फाइनल वेन डायग्राम हमारा आ गया। अब देखें हम कंक्लूजन की तरफ, तो कंक्लूजन फर्स्ट हमारे से पूछा है सम ट्रैम्स आर बसेस,
क्योंकि सारे के सारे सब बसेस आर कार है और सारे के सारे कार ट्रैम है, तो जो ये वाला पोर्शन है हमारा सम बसेस का वो ट्रैम भी होगा, तो ये कंक्लूजन हमारा वैलिड है, ये फॉलो करेगा। नाउ मूव टू सेकंड कंक्लूजन, सम ट्रैम्स आर होटल, सम जो होटल है और ट्रैम है इनके बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये हमारा कांट से रहेगा, इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकते। नाउ थर्ड कंक्लूजन, सम क्लाउड्स आर कार, क्लाउड और कार के बीच में भी कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये भी हमारा कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा, इसके बारे में भी कुछ नहीं कह सकते हम। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलो। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है, ऑल बल्ब्स आर टेबल, सारे के सारे बल्ब टेबल है। देन हमें गिवन है सम बल्ब्स आर पॉट्स। नाउ मूव टू कंक्लूजन फर्स्ट, कंक्लूजन फर्स्ट हमारे से पूछा है ऑल पॉट्स आर टेबल, तो पॉट और टेबल के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है ऑल का, तो ये हमारा कांट से रहेगा। नाउ सेकंड कंक्लूजन, नो पॉट इज टेबल, तो पॉट और टेबल के बीच में नो का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, तो ये भी कांट से रहेगा। थर्ड कंक्लूजन, सम पॉट्स आर टेबल, सम पोर्ट्स आर टेबल, तो पोर्ट और टेबल का अगर हम देखें तो जो सम पोर्ट है वो टेबल है, क्योंकि सम पोर्ट्स आर बल्ब एंड ऑल बल्ब्स आर टेबल, तो ये हमारा कंक्लूजन फॉलो करेगा। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ओनली कंक्लूजन थर्ड फॉलो। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है ऑल रेड्स आर बेल, ऑल रेड्स आर बेल। देन हमें गिवन है ऑल बेल्स आर कार। नाउ मूव टू कंक्लूजन फर्स्ट, कंक्लूजन फर्स्ट हमारे से पूछा है ऑल बेल्स आर रेड, तो ऑल रेड तो बेल है पर सारे के सारे बेल रेड नहीं है, तो ये हमारा कंक्लूजन वैलिड नहीं है, ये फॉलो नहीं करेगा। नाउ मूव टू सेकंड कंक्लूजन, सम कार्स आर नॉट रेड्स, तो सारे के सारे हमारे स्टेटमेंट पॉजिटिव है, तो नेगेटिव तो हमारा फॉलो कर ही नहीं सकता कंक्लूजन, तो ये भी हमारा कांट से रहेगा। नाउ मूव टू लास्ट कंक्लूजन, नो कार इज रेड, तो ये भी हमारा कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। सो जो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ई, नन फॉलोज। नाउ मूव टू लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 में हमारे को स्टेटमेंट गिवन है ऑल रोड्स आर ट्रीज, देन हमें स्टेटमेंट गिवन है नो ट्री इज सोप। अगर अब बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन फर्स्ट हमारे से पूछा इन्होंने नो सोप इज रोड, क्योंकि सारे के सारे रोड ट्री है और कोई भी ट्री सोप नहीं है, तो कोई भी रोड भी हमारा सोप नहीं होगा और कोई भी सोप हमारा रोड नहीं हो सकता, तो ये हमारा कंक्लूजन फॉलो करेगा। नाउ कंक्लूजन सेकेंड, सम ट्रीज आर रोड, सारे के सारे रोड ट्री है तो सम ट्री भी रोड होंगे, तो ये भी हमारा कंक्लूजन फॉलो करेगा। नाउ थर्ड कंक्लूजन, नो रोड इज सोप, क्योंकि सारे के सारे रोड ट्रीज है और कोई भी ट्री सोप नहीं है, तो कोई रोड हमारा सोप नहीं होगा, तो ये भी फॉलो करेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ई, ऑल फॉलोज। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे हमारा SBI PO इंग्लिश लैंग्वेज क्विज मार्च Day 2। आज का जो हमारा क्विज है दैट इज बेस्ड ऑन फिलर्स। फिलर्स तो बहुत ही कॉमन पैटर्न है जो बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम्स में फॉलो होता है। स्टार्ट करते हैं हमारे क्विज से। डायरेक्शंस 1 to 15, इन ईच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस देयर आर टू ब्लैंक्स, blank spaces below the sentences there are four options with a pair of words each, fill up the spaces with the pair of words that make the sentence grammatically and contextually correct. If none of the words given in option fits, and mark none of these as your answer choice. तो इसमें आपका ई ऑप्शन none of these होगा। आपको सेंटेंस गिवन है, डबल फिलर्स हैं ये, दो ब्लैंक्स दे रखे हैं, आपको दो वर्ड्स फिट करने हैं। After dash, the wrong glass cleaner on the window, the dash on the pane made it look dirty. Acquiring obscurity,
after dash the wrong glass cleaner, acquiring after acquiring the wrong glass cleaner, acquiring ठीक है, but obscurity यहाँ गलत होगा. After using होता तो ठीक होता. Using, yes, using सही है. The wrong glass cleaner on the window, the dash on the pane made it. तो opacity मतलब thickness. तो yes, opacity on the pane made it look dirty. तो एक thickness रह गई थी जिसकी वजह से वो dirty लग रहा था. Pane साफ नहीं था glass का, clear नहीं था glass, transparent नहीं था. तो yes, opacity भी सही है और using भी सही है. After utilize होता सही होता, और darkness होता तो सही होता. तो answer is again C. Because the dash iron gates are massive in size, it takes a dash for them to open. Rot सही है. While it takes a dash for them to open. While का मतलब time, मतलब एक certain period of या long period of time. Yes, mold मतलब यहाँ गलत होगा. Elaborated सही है. Length नहीं फिट होगा. Fashioned iron gate सही है, but schemes यहाँ गलत होगा. तो answer is A. After dash to pour the glaze over the ham, I realized I needed a spoon to remove the dash mixture from the bowl. After dash to pour the glaze over the ham, after attempting hota to sahi hota. To ye to galat hi option. After redundant, no. After trying to pour the glaze over the ham, I realized I needed a spoon to remove the hardness mixture. Hard mixture hota to theek hota. After attempting, सही है. After viscous का मतलब thick. Yes, answer is D. The determination with which youth can work makes the most dash incapable citizens of the nation. The determination and energy होता तो ठीक होता. Energy, yes, with which youth can make work makes them the most valuable and capable citizens of the nation. Yes, zenith value again galat hai. Triumph matlab win, no. Answer is B. Guys, adda pe ek sale chal rahi hai, maa shivratri sale. Ye fourth aaj ke liye valid hai kyunki aaj shivratri hai. To please jaake avail kijiye is sale ke liye. Ye har ek jitni bhi hamari test series hai ya books hai sabke liye आप अवेल कर सकते हैं. प्रोवाइडिंग क्वालिटी एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज एंड डैश टू द यूथ आर की इन अचीविंग प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट ऑफ द नेशन. प्रोवाइडिंग क्वालिटी एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज एंड एम्पावरमेंट टू द यूथ आर की फैक्टर्स इन अचीविंग प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट. यस सही है. And empower at power role, no. Powerful, no. Answer is A. We as humans are powerful as we dash the power of knowledge to empower other living beings in nature for our dash. We as humans are powerful as we using, no, require dash the power of knowledge to empower other living beings in nature for our counter, no. Use, yes. Requiring satiable, no. Answer is C. If we use our time productively in dash, we can make the most of the time dash to us and succeed. If we use our time productively and devoted nahi hoga. Effectively hota to sahi hota. Effectively, we can make the most of the time. Available to us, yes. Availability ki baat hui hai. Loot. Answer is C. By dash our time effectively, we can be punctual and do our activities dash stress. By assigning our time effectively,
We can be punctual and do our activities, leaving stress. No, managing hota to sahi hota. By managing our time without effectively, we can be punctual and do activities without stress. Yes, answer is D. If there is no discipline, we cannot be punctual and we cannot succeed in completing our tasks efficiently. Yes. We cannot be time. No. We cannot be set. And no. We cannot be glued and durable. No. Answer is A. A civil debate is dashed to be a discussion between two people or parties who dash from anger and irrationality. A civil debate is declared to be a discussion. Have a way. No. Supposed. Yes. And stay away from anger and irrational. Yes. Needed. Hold. Regarded. Walking. No. No. Answer is B. Because minds are so deep, the earth, they have poor natural ventilation and fresh air rarely dash far enough to clear the dust. Because minds are so deep, dash the earth, they have poor natural ventilation and fresh air rarely dash far enough to clear the dust. Deep into the earth, driving no, in the earth no, with the earth no, within the earth, yes, air rarely reaches far enough. Answer is D. If you want to have a dash with someone, you will need to bring facts and a civil dash to the table. If you want to have a color with someone, no. If you want to have a discussion hota to sahi hota. If you want to have a discussion with someone, you will need to bring facts and a civil attitude, yes. If you want to have a malice, no. Answer is C. The policeman was dashed that the crime was insoluble until he dashed more evidence. The policeman was convinced the crime was insoluble until he received more evidence. Yes. Convincing, no. Ensure, no. Ensure gave, no. Censure receiving, no. Answer is A. Dash the summer months, the mosquitoes are very conspicuous. Dash the water. Conspicuous ka matlab? Scared or aware. Along the summer months, mosquitoes are very conspicuous, fearsome. No. During the summer months, near the water. Yes. Help. No. Answer is B. Anytime you dash the windows in your house to let in inside outside air, you're increasing the ventilation. Dash your home. Anytime you close the windows in your house, no, kyunki ventilation ki baat ho rahi hai, ventilation to open karke hi hoga. Leave the windows in your house. No. Open. Yes. Bewilder. No. Answer is C. तो गाइस ये था हमारा डिस्कशन फॉर एसबीआई पीओ इंग्लिश लैंग्वेज क्विज मार्च डे टू. हमारी सेल चल रही है अड्डा पे. 20% आपको शिवरात्रि के लिए ऑफ मिलेगा, तो प्लीज जाके अवेल कीजिए हर एक टेस्ट सीरीज पे. और जितने भी बुक्स हैं या जितने भी ऑफर जितने भी आपको प्रोडक्ट्स अवेल कर सकते हैं अड्डा पे, सब पे 20% ऑफ है आज के लिए 4th मार्च तक. तो प्लीज जाके अवेल कीजिए आज के ऑफर के लिए. Thank you.